एक सुनहरी सुबह खेत के किनारे दो बाड़ी चींटियां, लाली और काली, खेल रही थीं। अचानक उन्हें घास के बीच एक छोटी खिलौना कार मिल गई। लाली ने तुरंत खुश होकर बोली, आज हम कार चलाकर घर जाएंगे। दोनों कार में बैठीं और धीरे धीरे चलाना शुरू किया। कुछ ही देर में उन्होंने तेजी पकड़ ली। धूल उड़ने लगी, पत्ते हवा में इधर उधर उड़ने लगे। फिर वे एक छोटे जंगल से होकर ले गया। वहां बड़े बड़े फूल थे। जब वे खेत के पास पहुंची तो गाय, मुर्गियां और खरगोश ने उन्हें देखा। सब जानवर हैरानी से देखने लगे। आखिरकार शाम होते होते वे अपनी चींटी बस्ती पहुंच गईं।